हेलो फ्रेंड्स, एनटीपीसी के रिगार्डिंग आज प्रमुख रूप से तीन बातों के ऊपर चर्चा करने वाले हैं कि इसका रिजल्ट आपका कब आ सकता है। दूसरा, क्या टाइपिंग और नॉन टाइपिंग दोनों पोस्ट का रिजल्ट आएगा। और तीसरा, क्या लेवल 2 और लेवल 3 के अंदर जितने भी पोस्ट हैं उसका कट ऑफ बहुत हाई जाने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं भाई, रिजल्ट जो है वो आपका कब आ सकता है। देखो फ्रेंड्स, क्या हुआ था लेवल 6 के अंदर, जैसे आंसर किया आया था उसके आपका 24 से 25 दिनों के भीतर रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया था। जैसा कि आपको पता है 7 जून को आपका लेवल 6 का रिजल्ट जो है वो पब्लिश हुआ था। तो भाई सेम स्पीड से रेलवे काम कर रही है। ऐसे स्थिति में आपका रिजल्ट जो है लेवल 2, 3 और 5 का 15 जुलाई के आसपास आने की संभावना बनती है। मे बी आपका जो है वो 15 जुलाई के आसपास रिजल्ट आ जाए, और 15 जुलाई को नहीं भी आता है फ्रेंड्स तो उसके एक सप्ताह के आसपास तो जरूर रिजल्ट जो है आपका पब्लिश कर दिया जाएगा। तो रिजल्ट को लेकर के बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है, रिजल्ट आपका जल्द ही आने वाला है। दूसरा प्रमुख बात है कि क्या टाइपिंग और नॉन टाइपिंग दोनों पोस्ट का रिजल्ट आने वाला है। तो देखो फ्रेंड्स, अगर टाइपिंग और नॉन टाइपिंग दोनों पोस्ट का रिजल्ट आ जाता है, जैसे नॉन टाइपिंग के अंदर आपका गुड्स गार्ड का पोस्ट हो गया हो, सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क हो गया हो, या फिर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, या फिर ट्रेन क्लर्क का पोस्ट हो गया हो, तो भाई ये ऐसे पोस्ट है जिसके अंदर टाइपिंग आपका नहीं होना है। तो आप खुद ही सोचो कि अगर नॉन टाइपिंग वाला पोस्ट का रिजल्ट आ गया तो जिसमें जितने भी बंदे इसमें सेलेक्ट होते हैं उनको जो है वो डिवीज़न अलॉट कर दिया जाएगा। उसके बाद पैनल लिस्ट बना करके उनको डीवी और आपका मेडिकल के लिए भेज दिया जाएगा। तो क्या ऐसा करना अभी उचित है? क्या टाइपिंग नहीं हुआ है, ना ही साइको टेस्ट हुआ है, तो क्या ऐसा करना उचित होगा रेलवे के लिए? बिल्कुल नहीं होगा फ्रेंड्स। तो इस वजह से आपका जो रिजल्ट है वो केवल टाइपिंग वाला पोस्ट का आने वाला है, ना कि नॉन टाइपिंग वाला पोस्ट का। ठीक है। वहीं फ्रेंड्स, आप अगर लेवल 6 के अंदर देखे होंगे तो लेवल 6 के अंदर भी आपका दो पोस्ट था। एक आपका कमर्शियल अप्रेंटिस का पोस्ट था, एक स्टेशन मास्टर का पोस्ट था। वहीं फ्रेंड्स, कमर्शियल अप्रेंटिस के अंदर टाइपिंग साइको कुछ भी नहीं होना था, तो उसका रिजल्ट अभी तक जो है वो पब्लिश नहीं किया गया है। ठीक है। केवल आपका स्टेशन मास्टर के पोस्ट का रिजल्ट जो है वो पब्लिश किया गया था, जिसके अंदर साइको होना है। तो अभी जो आपका रिजल्ट आने वाला है वो केवल टाइपिंग पोस्ट का आएगा। जैसे कि आपका लेवल 5 के अंदर सीनियर टाइम कीपर का पोस्ट हो गया हो, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का पोस्ट हो, लेवल 2 के अंदर जूनियर टाइम कीपर का पोस्ट हो, और आपका जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट का पोस्ट हो। तो फ्रेंड्स, जो भी टाइपिंग वाला पोस्ट है केवल उसी का रिजल्ट आएगा, और रिजल्ट आने के बाद जो है वो आपका टाइपिंग लिया जाएगा। टाइपिंग लेने के बाद जो भी बंदे इसमें क्वालिफाई करेंगे, पोस्ट प्रेफरेंस के अनुसार से उनको जो है वो डिवीज़न अलॉट किया जाएगा, और फिर पैनल लिस्ट बना करके उनको पूरा का पूरा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल का प्रोसेस जो है वो करवाया जाएगा। तो आप नो डाउट फ्रेंड्स, आपको ये ध्यान रखना होगा कि आपका जो रिजल्ट है अभी केवल टाइपिंग वाला पोस्ट का आने वाला है। तीसरा प्रमुख बात है कि क्या लेवल 2 और लेवल 3 का कट ऑफ बहुत ज़्यादा हाई जाएगा। तो देखो फ्रेंड्स, इसके बारे में बात समझने का प्रयास करना। देखिए, जो लेवल 6 के बंदे होंगे, जो लेवल एनटीपीसी का सीबीटी 1 के अंदर लेवल 6 का कट ऑफ को क्लियर किए होंगे, वो ऑब्वियस सी बात है फ्रेंड्स, वो लेवल 2, 3 और 5 का भी कट ऑफ जो है वो क्लियर किए होंगे, क्योंकि लेवल 6 का कट ऑफ जो है वो दूसरे लेवल के मुकाबले सबसे ज़्यादा गया था। तो ऐसी स्थिति में लेवल 6 वाले जितने भी बंदे हैं वो लेवल 2, 3, 5 वाले एग्जाम तो दिए ही होंगे। तो लेवल 6 में यदि वो 80 प्लस के आसपास स्कोर करते हैं तो उनका आईक्यू लेवल तो ऑब्वियस सी बात है अच्छा ही होगा, और सारे लेवल में ये इसी के आसपास मार्क्स लाएंगे। मे बी थोड़ा सा प्लस माइनस हो, बट सारे लेवल के अंदर वो इतने ही मार्क्स लाएंगे। तो क्या ये सवाल उठता है कि भाई लेवल 2 और लेवल 3 के अंदर ये बहुत ज़्यादा कट ऑफ बढ़ा देने वाले हैं क्या? तो देखो फ्रेंड्स, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। इसके पीछे का जेन्युइन रीजन को आप समझने का प्रयास करना। देखिए फ्रेंड्स, जो लेवल 6 वाले कैंडिडेट होंगे और लेवल 5 वाले कैंडिडेट होंगे, ऑब्वियस सी बात है वो ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट हैं। और भाई ग्रेजुएशन वाले कैंडिडेट हैं तो वो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी बनती है कि वो अपना पोस्ट प्रेफरेंस के अंदर ग्रेजुएशन वाला पोस्ट ही रखे होंगे। यदि इन बंदों का सिलेक्शन ग्रेजुएशन वाला पोस्ट में हो जाता है तो क्या इनके मार्क्स को लेवल 2 और लेवल 3 के अंदर कंसीडर किया जाना उचित है? तो ऐसा बिल्कुल भी उचित नहीं है फ्रेंड्स। उनका सिलेक्शन ऑलरेडी आपका ग्रेजुएशन वाला पोस्ट के अंदर हो गया है, तो उनके मार्क्स को लेवल 2 के अंदर और लेवल 3 के अंदर कंसीडर नहीं किया जाएगा। ऐसी स्थिति में लेवल 2 और लेवल 3 के अंदर जितने भी पोस्ट है उनका कट ऑफ जो है, उनका मेरिट जो है वो अपने आप डाउन हो जाएगा। तो भाई इंटरमीडिएट वाले बंदे, आपको बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है कि यार देखो लेवल 2 और लेवल 3 के अंदर ऑब्वियस सी बात थी कंपटीशन ज़्यादा था लेवल 5 और लेवल 6 के मुकाबले, क्योंकि यहाँ पे जो है वो ग्रेजुएशन वाले भी अभ्यर्थी शामिल हो गए थे। लेकिन फिर भी आपको घबराना नहीं है यार, क्योंकि देखो ग्रेजुएशन वाले अभ्यर्थी तो मेन पोस्ट प्रेफरेंस के अंदर आपका ग्रेजुएशन वाला पोस्ट ही रखे होंगे, तो उनके मार्क्स पे यदि उनका सिलेक्शन हो जाता है तो उनके मार्क्स को यहाँ पे कंसीडर नहीं किया जाने वाला है। तो ऑब्वियस सी बात है इनका मेरिट जो है अपने आप डाउन हो जाएगा।
तो बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। इंटरमीडिएट वाले बंदे आप निश्चिंत रहो, या यदि आपने मेहनत किया है, अच्छे मार्क्स आपके आ रहे हैं, तो डेफिनेटली आपका एनटीपीसी के अंदर सिलेक्शन हो जाने वाला है। और किसी प्रकार का क्वेरी हो फ्रेंड्स एनटीपीसी के रिगार्डिंग तो कमेंट सेक्शन में जरूर पूछे, मैं आपका अवश्य रिप्लाई करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।